फाइनली आज अपने जो पैरट्स हैं उनको मैं ना उनकी जो रिंग नेक पैरट्स की अपनी कॉलोनी बनाई थी तो उसके अंदर आजाद करने लगा हूँ। तो पहले तो ये बंद केज के अंदर थे तो अब केज काफी तंग था। तो अभी ये जो कॉलोनी है माशाल्लाह खुली है, इसके अंदर ये आजाद भी रहेंगे, खुश भी रहेंगे और इधर ब्रीड वगैरह भी जरा मजे से करेंगे। तो अभी डर रहे हैं बेचारे। तो जिस केज में मैं लेकर आया हूँ ना शिफ्ट करने के लिए, वो केज काफी बड़ा है, वो दरवाजे से अंदर नहीं आ रहा। तो अभी खोलते हैं। तो आप लोग देखना है कितनी प्यारी प्यारी फ्लाइट्स लेंगे इधर से। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अभी फिलहाल ये डर रही है, देखें एक आ गया, वो पहले जो छोड़े उनके साथ जाके बैठ गया। ये चेक करें, दूसरा भी आ गया माशाल्लाह। ये देखें थर्ड आ गया, ये एक रह गया, ये हमें थोड़ा सा लगता है जलील करेगा। सिक्स के ऊपर बैठ गए हैं, बाकी वो वाले जो है ना वो डर रहे हैं थोड़ा सा, क्योंकि वो नई जगह पे आए हैं। तो फर्स्ट टाइम इनकी इन्होंने इतनी लंबी फ्लाइट ली है, तो इनको बेचारों को ना डर लग रहा है। ये देखें बेचारा कैसे थक के इधर ही गिर गया। तो अब हमने बॉक्सेस वगैरह लगाने हैं इंशाल्लाह, ताकि ये ब्रीड, क्योंकि दूसरे भी काफी रहते हैं ना जिन्होंने ब्रीड की हुई थी वो नहीं लेकर आए इधर। तो ये वो थे जिन्होंने ब्रीड अभी नहीं की हुई थी।